122 12 12 122 तू लालच कर देना मतलब हमेशा तक है तू एक ब्रेक करता ना थोड़ा जा किसी और करवाना तू कभी फ्रेश हो गया ना थोड़ा जा 2 ओवर बाद थोड़ा वेट करता तू वेरिएशन करना लग गया विकेट टू विकेट है तेरी पता ही है हेलो विकेट क्यों आई है विकेट टू विकेट कराई विकेट आई है तू जरा अपनी वो करता गया ना तेरे लिए पहले 2 ओवर कामयाब है विकेट पे स्कोर कर रहे हैं 2 चौके बाहर सर why would you attack them? कम से कम एटलीस्ट 3 रन बाकी हो सकते हैं बाल जिस सेक्शन में आगे जाना है किस सेक्शन में आगे जाना क्रिकेट है जाफरान ओए उमर एक और ले लो इस दी बरी एक और इनू कह ले ले पीछे उतर ले ले बदर आहो ठीक है ओए उतर ले ले ना एक सिंगल से और तो 5 बार रह सकते हो तो क्या मसला है बदर ठीक है ना और 5 ले सकते हो yeah 4 inside भैन नूं लन मारे उस गैप नूं क्लोज करो यार उधर ही मारता है उधर ही मारता पे उस भैन से क्लोज करो बदर समझ नहीं है विकेट टू विकेट ए पाई है ना हेलो हेलो
ਇੱਕ ਪਈ ਹੈ ਯੈਸ ਦੂਜੀ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਕਰਾਈ ਹੈ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਓਵਰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਵਿਕਟ ਆ ਗਈ ਤੇਰੇ 'ਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਚਲੋ ਖੈਰ ਹੈ। ਨਾ ਉਹ ਗੱਲ ਆਪ पूछे मैं जवाब दे रहा हूँ 29 129 तेरा डन की करना स्कोर कार्ड करके बुद्धि मारी सपा
135 8 आखिरी ओवर ही है फादी कितने चली फादी रुक जाफी जाफी फादी कितने चाहिए फादी ओके बदर पीछे जा डबल होनी बैट गिरने दे
दो बाला दो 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 चीता बोल रहे तो चीता बोल रहे शोभे केना करनी है रे क्या लाके शोभे दस दिया गल वो नहीं है 20 to 40 रन से ज़्यादा कर बात कर रही है आपने जान कर $48